अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो वेलकम है आप सब बहन भाइयों का इस खूबसूरत से प्यारे से व्लॉग में। आज अल्हम्दुलिल्लाह चांद की अल्हम्दुलिल्लाह जा रहा है और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज है जुमेरात और आपके भाई को 8 दिन भी हो चुके हैं। बारिश जो है अल्हम्दुलिल्लाह से गांव में आ रही है और गांव का माहौल इस तरह का होता है जब बारिश आती है और इस तरह जो है हवा वाली बारिश है। और ये देखें हवा के साथ बारिश चल रही है, दरख्त किस तरह से लहरा रहे हैं और किस तरीके से बारिश आ रही है और विलेज का माहौल लाइफ इस तरह की होती है। और माशाल्लाह से जो है सब जो है दरख्त और माशाल्लाह खुशगवार हो जाते हैं। और देखें माशाल्लाह से बारिश किस तरह से आई हुई है। अभी तक तो अल्हम्दुलिल्लाह से बारिश हो रही है, अल्लाह पाक की रहमत से। आपका भाई जो है ये लेकर आया स्पेशल ताकि जो है इसको जो है ऊपर से ले सके, लेकिन जो है बारिश हवा वाली चल रही है, इसकी वजह से जो है आपका भाई नहीं सही से ले सकता। और सर तो ढांपा जा सकता है लेकिन जो है हवा हवा वाली बारिश है तो कहीं ना कहीं तो लगती रहती है। अगर जो है ऊपर से बारिश है तो तब तो जो है ना, तब तो ये कवर कर सकती है, तो ऐसे नहीं कर सकती। और माशाल्लाह से जो है बारिश अल्हम्दुलिल्लाह से हो रही है और पानी भी जो है आ रहा है। बारिश जब हो रही है तो पानी इस तरह का आ रहा है। और अभी तो बारिश तकरीबन टाइम हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह से 3:15 और 3 बजे से बारिश शुरू हुई है। जुमेरात का दिन और ख़ूबसूरत दिन, खूबसूरत तरीका बारिश माशाल्लाह से इस तरफ से देखें ज़्यादा जो है इस साइड से आ रही है। देखें किस तरह से जो है बारिश नीचे की तरफ आ रही है। सामने मेरे चाचू जान का घर है, गेट लगा हुआ है। और इंजॉय करने के लिए आपका भाई जो है बाहर आया, थोड़ा जो है इंजॉय करें, बारिश को इंजॉय करें। इस तरह की बारिश को एंजॉय करें क्योंकि इस साइड से जो है बारिश आ रही है। तो आप भी गाइस आप देख रहे होंगे कि मज़र भाई ने ये क्या बांधा हुआ है, ये क्या करके, ये क्या स्टाइल मारा हुआ है। स्टाइल आपके भाई ने नहीं मारा हुआ और आपके भाई का जो है हाथ कट हो गया था। जब घर में अल्हम्दुलिल्लाह आता हूँ तो खुद अपनी तरफ से जो है काम वगैरह छोटे मोटे करता रहता हूँ। घास की कटाई की हुई रखी थी और उसको उठाने लगा तो उंगली पे जो है कट आ गया, खून भी बहुत बहने लग गया। तो उसके बाद जो है सिगरेट वगैरह लगाई जिसकी वजह से जो है रुक गया। तो मैंने कहा कि इसको जो है पट्टी बांध दूँ ताकि जो है ठंडा रहे। और आपके भाई का जो है हाथ काफ़ी कट हो गया, जो है आपको अभी जो है मैं खोल के नहीं दिखा सकता, तकरीबन सुबह से बांधा था। और माशाल्लाह जो है 10-15 मिनट से जो है बारिश अल्हम्दुलिल्लाह चल रही है। तो इस तरह का जो है बारिश का व्यू है, गाँव के का व्यू माशाल्लाह ज़बरदस्त। जो है बारिश का असल मज़ा ये होता है जो अच्छी बारिश हो, यानी कि रहमत की बारिश हो, ज़्यादा भी ना हो। और माशाल्लाह ये देखें बारिश में भी लोग जा रहे हैं। चलता हूँ अभी जो है अंदर चलता हूँ। और पहले तो जो है बारिश आपको बता दूँ कि मौसम एकदम से जो है पूरा दिन जो है हबस थी और बहुत ही गर्मी थी। और जिस ऐसा ऐसा जो है बादल इस तरफ से बन रहे थे, जो है बारिश इस साइड पे हो रही थी, एक ही दम से मौसम बना इस साइड से और जो है थोड़ी देर में जो है बारिश होने लग गई, यानी कि आंधी आई और माशाल्लाह से जो है पहली बारिश जो है इस साइड से आई, दूसरी बारिश जो है इस साइड से आई और तीसरी बारिश जो है इस साइड से आई। आपको जो है इस साइड से दिखा दूँ, इस साइड से जो है बारिश आई और जो है इस साइड से जो है अच्छी खासी बारिश आई। और लेकिन जो है इस साइड से जो है वो तो थोड़ी बहुत आई, इससे भी कुछ बेहतर आई। लेकिन ये पहली साइड है, इससे ज़्यादा आई। ये दूसरे नंबर पे इससे कम आई और तीसरे नंबर से यही है जो अभी तक भी बारिश चल रही है। लेकिन अब जो है हल्का हल्का हो रही है, ये देखें नीचे से जो है हल्का हल्का चल रही है बारिश। सिर्फ बारिश माशाल्लाह से मौसम खुशगवार हो गया, पौधे जो है खुशगवार हो गए
और जो है माशाल्लाह से सभी पौधे जो हैं खूबसूरती में आ गए। बारिश अल्लाह पाक की रहमत है और माशाल्लाह से जो है बहुत अच्छा लगा। अभी तक तो हल्की फुल्की बारिश हो रही है। मैं फ़िलहाल तो अंदर जा रहा हूँ, इसको उठाऊँ और लगाऊँ सर पे और जाऊँ अंदर। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।